Hey guys, welcome back to the channel. This is Dipen from Pune. आज डेट है 5th September. Happy Teachers Day. If any teachers using this vlog of mine, अगर कोई शिक्षक है तो Happy Teachers Day उनको. पता नहीं ये vlog कब बाहर आएगा. So जा रहा हूँ मैं, आपने थंबनेल पे से तो कैच कर ही लिया रहेगा. आई एम हेडेड टू बजाज साई सर्विस कोथरूड ब्रांच, जहाँ पे मेरी एक्सप्लोरर पड़ी है सिंस लास्ट 7-8 डेज़ हेड रिप्लेसमेंट के लिए. तो जो शिम नॉइस का इशू था, जो लास्ट टाइम हमने बाइक करवाई थी साई सर्विस जेएम रोड से, लास्ट वीक मैंने फिर से ड्रॉप की बाइक. तब पिछली बार जब चेंजेस किए तो दैट टाइम इट वाज 3000 किलोमीटर्स and this time it is at I think 5500 or 6000 kilometers that the noise had come back. तो मैंने फिर से ड्रॉप किया बाइक and they said that they need to replace the head unit. तो हेड असेंबली चेंज हो गई है. कल गया था मैं चेक करने को and they were finalizing all the rest of the parts. बाकी इंस्टॉलेशन कर रहे थे. तो पूरा इंजन डाउन किया था काम करने में इजी हो. मुझे चांस मिले तो मैं फ़ोटोज़ ऐड कर दूंगा एट द एंड ऑफ द वीडियो. ये फ़ोटोज़ मुझे मिले हैं मेरे सब्सक्राइबर्स से, या जो मेरे बाइक को पहचानते हैं पुणे में, उन्होंने क्लिक किया था. तो एक्चुअली यू आर नॉट अलाउड टू क्लिक इनसाइड बजाज वर्कशॉप. सो वो सब काम का वीडियो क्लिप नहीं है मेरे पास, लेकिन बिल में से मैं एक्सप्लेन कर दूंगा. बिल देख के और बाइक लेके मैं एक्सप्लेन कर दूंगा आप लोगों को कि उसमें क्या क्या काम किया है, क्या चेंज किया है, या क्रैप प्रोसेस फॉलो किया था, वगैरह वगैरह वगैरह. सो बहुत हो गया बड़बड़. अब मिलते हैं डायरेक्ट बजाज के वर्कशॉप पे. एंड हियर इज़ द बजाज सर्विस सेंटर. मेरी बाइक तो दिख नहीं रही है. एंड दैट्स माय बाइक, फुल बैक इन कंडीशन. झाली आहे का? दे मारून येतो. इकडनंच जाऊ ना परत. बहुत नाही, हे खूप लांब पडेल ना खाली. ओके. एंड भाई लोग, आवाज़ तो एकदम मस्त हो गया, एकदम शांत, नो नॉइज एट ऑल. सुपर्ब, एज न्यू एज, मतलब ब्रांड न्यू जैसे लग रहा है अभी बाइक. विल टेक अ क्विक. इकडनं घेऊ आत. Superb riding. तो गाइज बाइक आ गई है अपने पास. दे हैव चेंज दी ऑयल ऑल्सो. मतलब मैंने ही बोला था ऑयल चेंज कर दो. कूलेंट पुराना वाला जो कूलेंट टैंक में था या फिर रेडिएटर में था, वो दोनों निकाल दिया है. एंड मोटोकूल ऐड किया है. मोटोकूल फ्रॉम मोटूल. वी हैव केप्ट दी, आई मीन जो इंजन के अंदर थोड़ा बहुत कूलेंट पड़ा हुआ था वो वैसे ही पड़ा है, वो मिक्स हो गया है उसके साथ. आई एम नॉट श्योर इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ होगा क्या या नहीं, बट आई एम गोइंग टू ऑब्जर्व इट फॉर अनदर 500 किलोमीटर्स एंड देन डिसाइड कि अगर फिर से मैं कूलेंट चेंज करूँ या ना करूँ. एंड और क्या, इंजन का काम भी, हेड वॉज रिप्लेस्ड, कैम्स, शिम्स एक्सेट्रा सब पुराने ही है. नाउ यू कैन हियर देयर इज़ नो साउंड एट ऑल इन दी बाइक. इट्स वर्किंग लाइक अ ब्रांड न्यू बाइक. तो घर जाके मैं ये सब असेंबल करूँगा. अभी ऑटोलॉक का किट मैंने घर पे रखा है, बिकॉज जो एक्सप्लोरर का किट है, वाइज़र है, मेरा नंबर प्लेट माउंट वगैरह जो भी है सब घर पे पड़ा हुआ है, वो असेंबल कर दूँगा घर पे. I didn't want to add extra work on their head for opening and all this stuff, because ये जो सर्विस स्टेशन है काफ़ी छोटा है.
Kothurud ka, and they have a lot of space issues. So I didn't want my stuff to be lying here and there, and उनको भी extra खोलना and जोड़ना पड़े सब कुछ and all. So I kept the stuff at home. घर जाके वो जोड़ूंगा एक बार, फिर वॉश करूंगा पूरी बाइक, and then I think we all set. So मिलते हैं थोड़ा घर पहुंचने के बाद. Engine is heating up a lot maybe because of the all new components right now. So guys, Explorer का किट मैंने कर दिया असेंबल. इट इज़ पार्शली वॉश पार्शली नॉट वॉश्ड. बजाज में पार्शली वॉश हुई थी, बाकी अभी आई विल डू अ वॉश नाउ. एंड आई वांटेड टू शो यू व्हाट ऑयल दे हैव एडेड दिस टाइम. सो दिस इज़ द ऑयल दैट दे एडेड इन द बाइक. इट्स BS6 HP oil. You can clearly see from this one, it is not total. यहाँ पे लिखा भी हुआ है मैन्युफैक्चरिंग का, यहाँ पे ईमेल ID भी है. ओके, दैट इट इज़ फ्रॉम HP. सो आई थिंक दिस इज़ 1.2 लीटर्स एंड इन्होंने और 6 बॉटल्स करके ऐड करके पूरा सब डाला था उसमें विद दिस ऑयल. आई विल सी द परफॉर्मेंस ऑफ दिस ऑयल फॉर द नेक्स्ट 500 किलोमीटर्स बिकॉज इंजन भी मैं उतना ही फर्स्ट चेक करने वाला हूँ बिफोर आई गो फॉर अ लॉन्ग राइड और समथिंग. लोकल एक ब्रेकफास्ट राइड 1 या 2 कर लूँगा बिफोर आई माई बिग राइड इज़ कमिंग अप. नॉट अ बिग राइड, मतलब आई एम गोना गो गुजरात साइड टू चेक सम स्टफ देयर. सो इसलिए एंड आई एम गोना टेक द एक्सप्लोरर दैट टाइम. सो बिफोर आई टेक देयर मेरी बाइक ये वाली 500 किलोमीटर्स में रनिंग इन करूँगा. अभी किलोमीटर्स हुए हैं, लेट अस चेक हाउ मेनी किलोमीटर्स हुए हैं. 4.3 6654. सो 7100 हो जाए. यस मोतुल का 7100. सो 7100 किलोमीटर्स हो जाए, उसके बाद आई विल बी टेकिंग द बाइक टू गुजरात. प्रोबेबली दैट्स माई प्लान. आई होप आई कैन कवर 500 किलोमीटर्स इन द सिटी. सो इन द मीनवाइल थोड़ा सा वॉश कर लेता हूँ गाड़ी में अभी, एंड फिर लेंगे फिर से थोड़े से सिनेमैटिक शॉट्स. मैंने ओल्ड ऑयल वापस लेके आया है उनके पास से बिकॉज दिस वाज आई थिंक हार्डली 2500 किलोमीटर्स रन, एंड ये मोतुल 7100 था विथ पॉलीट्रॉन इन इट. इफ यू हैव मिस्ड माय लास्ट वीडियो ऑन दी पॉलीट्रॉन, चेक कर लेना. सो आई गॉट अ वेरी गुड डील ऑन पॉलीट्रॉन. इफ यू गाइज ऑल्सो वांट टू नो अबाउट दैट डील, यू कैन DM मी ऑन इंस्टाग्राम एंड आई कैन शेयर द डील विथ यू. सो करता हूँ वॉश अभी. गाड़ी बहुत हो गई बड़बड़. सो गाइस गाड़ी हो गई है वॉश, चकाचक रेडी है अभी. Probably I'll take it for a test ride or a breakfast ride tomorrow. Not test ride, breakfast ride. So regarding this whole process, अगर किसी को कुछ सवाल हैं, कोई questions हैं, तो please put it in the comments and as usual I'll try to answer them at the earliest. बाइक का बिल जो है कितना एक्सपेंस हुआ था. सो ऑयल का चार्ज लगाया उन्होंने, ऑयल फिल्टर का चार्ज लगाया है. देन कुछ टैपेट्स पे उन्होंने बाहर से लेथ मशीन पे कुछ करके लाया था, उसका एक चार्ज है 1000 रुपीज़. अपार्ट फ्रॉम दैट हेड वगैरह सब बाकी वारंटी में था. सो उसका एक फ़ोटो मैं आई विल ऐड इट टू दी वीडियो डिस्क्रिप्शन, आई मीन वीडियो के अंत में डाल दूंगा फोटोग्राफ्स के साथ. सो यू कैन हैव अ लुक एट दैट. एंड येस, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन ऑल्सो. सो आपको सब अपडेट्स मिलते रहेंगे मेरे बाइक पे. लॉट ऑफ अदर बाइक रिव्यूज़ एंड अदर स्टफ इज़ ऑल्सो गोना कम. मेरे चैनल पे मोर देन 300 वीडियोज़ हैं. सो डू चेक आउट ऑल द प्लेलिस्ट. सभी प्लेलिस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलवेज प्रेजेंट रहते हैं. सो थैंक्स अगेन फॉर वॉचिंग. दिस इज़ दीपेन फ्रॉम पुणे. बाय बाय. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and